हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक टू आवर ऑनलाइन क्लास विथ बेस्ट इंग्लिश स्कूल। आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन एंड डूइंग योर होमवर्क डेली। सो टुडे इन फिफ्थ स्टैंडर्ड वी आर गोइंग विथ इंग्लिश सब्जेक्ट। इन इंग्लिश वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर न्यू लेसन। इट्स नेम इज First of all, in this lesson, we will see our poem. Its name is Sing a Song of People. Sing a Song of People. Everyone, please take your textbook with you. Okay? So, let's start. Everybody seems to be in such a hurry these days. I wonder why. The poet is telling us that Everybody seems to be in such a hurry these days. I wonder why. You also notice that in every place, market, mall, road, picnic place, every place, you notice that all people are in hurry. All people are in hurry. They have no time to speak with one and another. They have no time to speak with anyone. Why? Ever you think that? Why? In morning, I think you notice that on the road, you can see so many vehicles are there. So many vehicles are there. No one have time to follow the traffic rules even. No one have time to follow the traffic rules even. Why? Because they think I'm getting late. They think that I am getting late. So I have to go in hurry. I have to go hurry. Why? ऐसा क्यों होता है? लोग थोड़ा शांति से भी तो कर सकते हैं. Whenever your friend will come, your mother's friend will come, he always speak. He or she always speaks that मने मोड़ू थाय छे, घरे काम छे. I think you listen these words. You have listened these words. Why? तो people जो हैं वो हरी में इतनी जल्दी में क्यों होते हैं? Poet ने इसी के बारे में poem लिखी हुई है. In this picture you can see there is a market. So many peoples are walking. Bus stop. Then there is a school. Subway means there we can eat junk food, fast food, okay? There is a building, road, so many people, but no one have time to speak. So, first of all, we will read our poem, Sing a Song of People. Sing a Song of People, walking fast or slow. People in the city, up and down they go. People on the sidewalk, people on the bus. People passing in back and front of us. People on the subway, underneath the ground. People riding taxis, round and round and round. People with their hats on, going in the doors. People with umbrellas when it rains and pours. People in the tall building and in stores below. Riding elevators, up and down they go. People walking singly. People in a crowd. People saying nothing. People talking loud. People laughing, smiling, grimping. People too. People who just hurry and never look at you. Sing a song of people who like to come and go. Sing of city people you see but never known. So, चलो अब हम ये poem को समझते हैं. Sing a song of people walking fast or slow. आपने देखा होगा लोग चलते हैं fast or slow. People in the city up and down they go. Up and down they go means up means जो metro train होती है उसमें लोग जाते हैं and down जो road होते हैं वहाँ पे भी लोग होते हैं. कई कई लोग fast चलते हैं तो कई कई लोग slow चलते हैं. City में आपने ये notice किया होगा.
पीपल ऑन द साइड वॉक, पीपल ऑन द बस, कितने लोग हम जो फुटपाथ होता है ना हमारा रोड का जो साइड वॉक यानी जो फुटपाथ होता है वहाँ पे चलते हैं, कितने लोगों को आपने बस में जाते हुए देखा होगा। पीपल पासिंग पासिंग इन बैक एंड फ्रंट ऑफ अस, पीपल हमारे आगे से भी जाते हैं, हमारे पीछे से, हमारे सामने से, सारी जगह से हमें लोग जाते हुए ही दिखते हैं। पीपल ऑन द सबवे अंडर एंड द ग्राउंड, पीपल राइडिंग टैक्सी राउंड एंड राउंड एंड राउंड, कोई लोग पैदल चलना पसंद करते हैं, कोई टैक्सी में जाते हैं, कोई कहीं खाना खाने जा रहा है, सभी लोग अपने काम से बाहर जा रहे हैं। पीपल विद देयर हैट्स ऑन गोइंग इन द डोर्स, पीपल विद द अम्ब्रेलास व्हेन इट रेन्स एंड पोर्स, यानी जब बारिश होती है तो लोग अपना अम्ब्रेला रेनकोट इस तरह से यूज करते हैं। कोई दरवाजे में जाना है तो वो झुक के जाते हैं, दरवाजा छोटा होता है तो। पीपल इन द टॉल बिल्डिंग एंड स्टोर ब्लोज, जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स मीन्स जो हमारे फ्लैट है वहाँ पे भी लोग देखने को मिलते हैं, जहाँ उसके नीचे स्टोर लगे होते हैं वहाँ पे भी लोग मिलते हैं। राइडिंग एलिवेटर्स मीन्स लिफ्ट में भी ऊपर नीचे जाते हैं, अप एंड डाउन थेगो यानी लिफ्ट के अंदर भी वो ऊपर नीचे जाते हैं। पीपल वॉकिंग सिंगली, कितने लोग गाना गाते हुए जाते हैं। पीपल इन अ क्राउड, भीड़ में भी चलते हैं। पीपल सेइंग नथिंग, लोग कुछ नहीं बोलते। पीपल टॉकिंग लाउड, लेकिन जब झगड़ा या लड़ाई कुछ होता है तो बहुत जोर से चिल्लाते हैं। पीपल लाफिंग स्माइलिंग ग्रिम्पिंग पीपल टू, आपको हंसते हुए स्माइल करते हुए भी लोग दिखते होंगे, यानी जब किसी के सामने आप देखते होंगे तो आपको स्माइल करते हुए भी मिलते होंगे। पीपल हु जस्ट हरी एंड नेवर लुक एट यू, और जो लोग बहुत ही ज़्यादा जल्दी में होते हैं वो तो आपके सामने देखते भी नहीं हैं। सिंग अ सॉन्ग ऑफ पीपल हु लाइक टू कम एंड गो, सिंग ऑफ अ सिटी पीपल यू सी बट नेवर नो, आपने सिटी में बहुत सारे लोगों को तो देखा होगा लेकिन आप उसमें से किसी को भी नहीं जानते होगे, बहुत ही कम लोग होंगे जिसको आप जानते होगे। ऐसा हो सकता है ना कि जैसे हम बस में डेली आते जाते हैं, डेली हमारा वही रूटीन है, लेकिन हम बस के सारे पैसेंजर को तो नहीं जानते ना, या हम उनसे बात भी नहीं करते। तो बस यही बताया है कि सिटी में तो बहुत सारे लोग हैं, खाने पीने की आने जाने की बहुत सारी जगह है, लेकिन लोग एक दूसरे को जानते नहीं हैं, एक दूसरे से बात नहीं करते। दे हैव नो टाइम टू स्पीक विथ एनी वन बिकॉज दे आर ऑलवेज इन हरी, वो हमेशा जल्दी में होते हैं। अब आप भी सोचना कि लोगों को इतनी जल्दी किस बात की होती है, रोज़ रोज़ इतनी जल्दी कि अपनों से बात करने का भी टाइम नहीं है। ओके, लेट्स सी न्यू वर्ड्स। सबवे अंडरग्राउंड पैसेज ऑफ पीपल टू क्रॉस, अंडर एंथ मीन्स बिलो, सबवे मीन्स जो हम नीचे से ब्रिज होता है ना, जो ब्रिज बना होता है पीपल क्रॉस करते हैं वो वाला। देन एलिवेटर्स लिफ्ट एंड ग्रिम्पिंग, तो फील टेम्पेड। सो यू हैव टू राइट दिस न्यू वर्ड्स इन योर नोटबुक। एवरीवन प्लीज टेक योर नोटबुक विथ यू, ओपन द पेज न्यू पेज, राइट डाउन टूडेज डेट एंड डे, आफ्टर इट यूनिट 9 पोयम सिंग अ सॉन्ग ऑफ पीपल, देन राइट डाउन न्यू वर्ड्स, आफ्टर इट वी विल गो विद द क्वेश्चन आंसर ऑफ द पोयम। ओके, राइट डाउन फर्स्ट। सो स्टूडेंट्स Now come to the our question answer. First question is, which modes of transport do the people use to move around the city? Read again and understand. Try to understand which modes of transport do the people use to move around the city. Means city में एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए people कौन से transport का use करते हैं? So answer is there, in the city people use cars, taxis, buses, trains, trams, rickshaws, etc. to move. In the city people use cars, taxis, buses, trains, trams, rickshaws, etc. to move. Okay? आप भी use करते हो एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए?
Then, what are the things that the people carry with them while moving around? What are the things that the people carry with them while moving around? Means, जब लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो वो अपने साथ क्या लेके जाते हैं, क्या कैरी करते हैं? कोई ऑफिस जा रहा होगा तो कोई अपना बैग ले जाएगा, कॉलेज जा रहे होंगे तो कॉलेज वाला बैग होगा, शॉपिंग के लिए जा रहे होंगे तो शॉपिंग बैग होगा, है ना? सो वाइल मूविंग अराउंड पीपल कैरी बैग्स, ब्रीफकेस, सूटकेस एक्सेट्रा. वाइल मूविंग अराउंड पीपल कैरी बैग्स, ब्रीफकेस, सूटकेस एक्सेट्रा. देन क्वेश्चन नंबर 3, वेयर ऑल डू यू फाइंड दिस वेरी बिजी पीपल? Where all do you find these very busy people? So, answer is, I find all these busy people on roads, on bus stops, on sidewalks, in market, etc. यानी जो busy people हैं उस उनको आपने कहाँ देखा है? So, I find all these busy people on roads, on bus stops, on sidewalks, in market, etc. Then, where have you seen crowds of people? Where have you seen crowds of people? लोगों का जो crowd, झुंड होता है, वो आपने कहाँ देखा है? So, I have seen crowds of people at railway station, bus stands, shopping malls, stadium, cinema halls, fairs, etc. Again, I have seen crowds of people at railway station, bus stands, shopping malls, stadium, cinema halls, fairs, etc. You can also write like bank, then grocery shop. After it, you can also write that ice cream shop, fast food shop. Okay? आपने जहाँ जहाँ देखा हो आप वो लिख सकते हो. देन वाई डू यू थिंक ऑल दिस पीपल आर इन अ हरी? आपको क्यों लगता है कि ये सारे हरी इतनी जल्दी में क्यों होंगे? आंसर इज बिकॉज दे हैव टू डू मैनी थिंग्स एंड हैव टू गो लॉन्ग डिस्टेंस. दे हैव टू डू मैनी थिंग्स, उनके पास काम करने के लिए बहुत सारा काम है करने के लिए और उनको लॉन्ग डिस्टेंस करना है, यानी बहुत दूर जाना है, लॉन्ग डिस्टेंस कट करना है. सो आई थिंक दे आर इन हरी. तो वी विल राइट बिकॉज दे हैव टू डू मैनी थिंग्स एंड हैव टू गो लॉन्ग डिस्टेंसेस. नाउ क्वेश्चन नंबर 6, लेट्स राइट द अपोजिट ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स. लेट्स राइट द अपोजिट्स ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स. नंबर 1 इज स्लो. Its opposite word is fast, F-A-S-T, fast. Then back, back means पीछे. तो front, F-R-O-N-T, front. Below means नीचे. So its opposite word is above, A-B-O-V-E, above. Then loud, L-O-U-D, loud. हाँ, लाउड वॉल्यूम. स्लो, एस एल ओ डब्ल्यू, स्लो. आफ्टर इट अप. इट्स अपोजिट वर्ड इज डाउन, डी ओ डब्ल्यू एन. टॉल, शॉर्ट, एस एच ओ आर टी, शॉर्ट. क्राउड मीन्स झुंड में और इट्स अपोजिट वर्ड इज अलोन, A L O N E, alone. After it, go, G O, go. Its opposite word is come, C O M E, come. Okay? So let's revise again. Slow, fast, back, front, below, above, loud, slow, up, down. Tall, short, crowd, alone, go, come. Okay? Then, question number 7.
The people who live in cities often wish they could live in quiet towns. Do you like the place you live in? Tell your partner two things you like and don't like about the place you live in. Means, आप जहाँ पे रहते हो, बहुत सारे लोग सिटी में रहते हैं, उसमें से उनकी इच्छा होती है कि वो एक छोटे से गांव में रहे. अब आपको ये बताना है कि आप जहाँ पे रहते हो वो जगह आपको अच्छी लगती है, क्या क्या अच्छा लगता है और क्या क्या खराब लगता है, आपको दोनों चीज बतानी है. सो लेट स्टार्ट. आई लिव इन दी सिटी. आई लाइक द प्लेस वेयर आई लिव. मैं सिटी में रहती हूँ. मैं जहाँ रहती हूँ वो जगह मुझे पसंद है. क्यों पसंद है? फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल लाइट वाई वी लाइक दिस प्लेस. देयर इज अ डेवलप्ड पार्क विथ ग्रीन ग्रास एंड टॉल ट्रीज. यहाँ पे गार्डन है, अच्छे अच्छे गार्डन है. आई गो फॉर अ वॉक देयर. मैं वहाँ पे चलने के लिए जाती हूँ. सेकेंड वन इज देयर इज अ स्कूल, लाइब्रेरी, हॉस्पिटल एंड अ मार्केट. वी गेट ऑल द थिंग्स वी नीड. यानी सभी चीज पास में है. स्कूल, लाइब्रेरी, हॉस्पिटल, मार्केट, हमको जो भी चाहिए वो हमें मिल जाता है. देयर इज अ लोकल बस स्टैंड. यहाँ पे बस स्टैंड भी है. आई कैन गो वेर एवर आई लाइक. मैं कहीं भी जा सकती हूँ जो मुझे पसंद हो. ये तो हमने लिखा हमें क्या क्यों अच्छा लगता है. नाउ वी विल राइट वाई वी डोंट लाइक. सो आई हैव टू ट्रैवल अ लॉन्ग डिस्टेंस टू रीच माई डेस्टिनेशन, रेलवे स्टेशन एक्सेट्रा. यानी जैसे कि मुझे रेलवे स्टेशन जाना हो या और कोई जगह जाना है तो मुझे लॉन्ग ट्रैवल करना पड़ता है. इट इज़ वेरी नियर टू स्लैम एरिया, सो देयर इज अ नो प्रॉपर लॉ एंड ऑर्डर. यहाँ पे लोग इतना ज़्यादा फॉलो नहीं करते. यानी जो लॉ होता है, जो ऑर्डर होते हैं, वो इतना लोग ज़्यादा फॉलो नहीं करते. ओके. देन डिड यू ऑब्जर्व दैट इन द पोएम द लास्ट वर्ड इन एवरी सेकेंड एंड फोर्थ लाइन राइमिंग विथ ईच अदर. कैन यू राइट अ फोर लाइन पोएम. पोयम में जो फोर्थ लाइन है ना, वो एक दूसरे को मैच कर रही है, राइमिंग कर रही है, राइम कर रही है. किस तरह से? देखो, आई लिव इन अ टॉल बिल्डिंग लाइक अ बर्ड इन अ नेस्ट. हियर आई स्टडी एंड हियर आई रेस्ट. हियर आई स्टडी एंड हियर आई रेस्ट. देन फाइंड आउट हाउ मैनी पीपल आर देयर इन अवर कंट्री. डू यू हैव इनफ लैंड फॉर ऑल पीपल ऑन दिस अर्थ. इज देयर इनफ फूड एंड वाटर फॉर ऑल पीपल. आपको पता करना है कि हमारी कंट्री में कितने लोग हैं. ओके. यहाँ पे जब वो होता है ना काउंटिंग, लोगों की जब काउंटिंग होती है तो हमें पता चलता है तो हमारे यहाँ कितने हैं. करंटली हमारे पास जो डिजिट है वो कितना है? 135 करोड़. यानी हमारे इंडिया जो हमारा कंट्री है वहाँ पे कितने लोग रहते हैं? 135 करोड़. तो सोचो क्या सभी के लिए इनफ है? खाना पानी सब कुछ इनफ है? सो देयर आर मोर देन 100 करोड़ पीपल इन आवर कंट्री. हमारे पास जो रिसेंटली डिजिट है वो कितना है? 135 करोड़. वी डू नॉट हैव इनफ लैंड फॉर ऑल द पीपल ऑन द अर्थ. यानी सभी के लिए रहने की जगह अर्थ पे इनफ नहीं है. देयर इज नो इनफ फूड एंड वाटर फॉर ऑल द पीपल. और खाने पीने के लिए भी इनफ फूड नहीं है. आपको भी पता होगा कि रात में कितने लोग भूखे सोते हैं, है ना? आपने भी देखा होगा. इंटरव्यू योर टीचर एंड गेट हर रिस्पॉन्स फ्रॉम द फॉलोइंग क्वेश्चन. वाई डिड यू बिकम अ टीचर? सो आई बिकम अ टीचर बिकॉज आई लाइक टीचिंग. हाउ डू यू कम टू स्कूल एवरी डे? आई कम टू स्कूल बाय माय व्हीकल. बाय माय व्हीकल. डू यू हैव अ पैट? यस आई हैव अ पैट. माई पेट इज रैबिट एंड इट्स नेम इज, आई थिंक आई टोल्ड यू, इट्स नेम इज गब्बू. ओके. देन वॉट काइंड्स ऑफ बुक्स डू यू लाइक टू रीड? आई लाइक टू रीड करंट इवेंट्स. वॉट आर योर हॉबीज? माई हॉबीज आर रीडिंग बुक्स एंड न्यूज पेपर, ट्रैवलिंग एंड सफरिंग इंटरनेट. Now write a paragraph about your teacher.
My teacher says she became a teacher because she likes teaching. She comes to school daily by an auto rickshaw. She has a cow and a dog as a pets. She is a good reader. She likes to read current events. Her hobbies are reading, traveling, newspaper, all etc. So these are our question answer of the poem. I hope you understood. Now you have to write this in your notebook and learn it. Okay, in next lecture we will go with the story of unit 9. So stay home, stay safe, be happy and do your homework daily. Bye. Have a nice day.